हेलो दोस्तों, वेलकम टू लर्निंग पाठशाला। आज के वीडियो में हम लोग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के प्रीएम्बल में मेंशन नेचर एंड ऑब्जेक्टिव्स को डिटेल में स्टडी करेंगे। टुडे इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस द नेचर एंड ऑब्जेक्टिव दैट इज मेंशन्ड इन द प्रीएम्बल टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। If you have not watched my last video on preamble that is explained in detail, watch the video first, then you can understand that what is the nature and objective means that is mentioned in the preamble. अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो नहीं देखा तो पहले वो वीडियो देखिए जिसमें मैं प्रीएम्बल को डिटेल में एक्सप्लेन किया हूँ एंड आपको प्रीएम्बल के नेचर एंड ऑब्जेक्टिव के बारे में पता चलेगा। लास्ट वीडियो ऑन प्रीएम्बल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। The link of the detailed explained video on preamble is available on